Hello students, we have discussed in earlier lesson electric field. Now here we will discuss how electric field can be visualized. Michael Faraday ne non-mathematical visualization diya iska. Aur us non-mathematical visualization ka term kya tha? Electric field lines. That is, but unhone kya bola? Unhone bola tha ise electric lines of forces, and which is misleading term, but most important term is electric field lines. So we shall be using here electric field lines for what? To give the pictorial representation of electric field. Kyo? Because electric field kya hai? Invisible hai. We can only test. Suppose one point charge is here, and we have what type of point charge? Suppose positive point charge is here, and there is electric field all around it, but that electric field cannot be visualized, है ना? उसे देख नहीं सकते हैं कहाँ पर क्या है. Only can be tested, जैसा हमने पिछले लेसन में लिया था. Now, to give the pictorial representation of this field around this source charge, we shall be using the term that is called electric field lines. Okay? इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स, जिसे और किस नाम से जानते हैं? इलेक्ट्रिक लाइन्स ऑफ फोर्सेस, बट दैट टर्म इज मिसलीडिंग टर्म, दैट कैन नॉट बी यूज्ड हियर. सो हमें इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स लेकर चलना है, राइट? नाउ सी, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स क्या करता है? दिस ओनली गिव्स द पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन. ये पिक्टोरियल मैपिंग है किसका? इलेक्ट्रिक फील्ड का. किसके चारों ओर? एक सोर्स चार्ज के चारों ओर. आई हैव टेकन सोर्स चार्ज, पॉजिटिव सोर्स चार्ज. एंड जैसा हमने देखा है, इफ देयर इज टेस्ट चार्ज, पॉजिटिव टेस्ट चार्ज, यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज, देन इट विल रिपेल दिस वन लाइक दिस इन दिस डायरेक्शन. इफ इट इज केप्ट हियर इन दिस डायरेक्शन, इफ इट इज केप्ट हियर इन दिस डायरेक्शन, ऑल अराउंड इट, राइट? सपोज आई एम टेकिंग ओनली वन डायरेक्शन, दिस डायरेक्शन. ओके, सो इफ आई ड्रॉ द फील्ड लाइन्स इन दिस डायरेक्शन, देन सपोज टेस्ट चार्ज इज हियर, then this test charge will experience, positive test charge will experience a force of repulsion from this source charge along this direction. Similarly, if it is here in this direction, similarly if it is here in this direction, ठीक है? क्योंकि force लगेगा, electrostatic force लगेगा, repulsive force होगा. Now, dear students, how can we represent these field lines? क्या ये single एक line हो सकता है? ऐसे बना दिया जाए, ऐसे बना दिया जाए, विदाउट सेवरल एरो मार्क्स, विदाउट कीपिंग इन माइंड द लेंथ ऑफ द एरो? नो, इट कैन नॉट बी डन, बिकॉज वी नो दैट द इलेक्ट्रिक फील्ड एट एनी पॉइंट ड्यू टू दिस पॉइंट सोर्स चार्ज इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर, इजंट इट? इट मीन्स दैट इफ आर इंक्रीजेस, मीन्स द डिस्टेंस और सेपरेशन from this source charge increases as you go away and away from this source charge, point source charge, electric field will go on decreasing as r increases, right? So करना क्या होगा? इसका मतलब यह है, साथ साथ ये दिखाना पड़ेगा फील्ड लाइन्स के माध्यम से कि जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ेगा इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड घटना चाहिए. नाउ इलेक्ट्रिक फील्ड इज अ वेक्टर क्वांटिटी. व्हाट टाइप ऑफ क्वांटिटी? इट इज अ वेक्टर क्वांटिटी. So it must be represented by vectors. और vector में क्या होता है? Both magnitude and direction. Both magnitude and direction. It means that field lines, electric field lines जो हम बनाएंगे उसका length भी मायने रखेगा, length का value होगा और arrow का value होगा. दोनों क्या करेगा? Length of the arrow will give the magnitude of the electric field, and arrow direction will give you the direction of the field. So keeping in mind, we shall have the electric field lines around this source charge. Okay, now I have taken here a unit positive source charge, here positive source charge I have taken capital Q, and I have drawn some field lines around this source charge. Two things are here very important. I have taken this length more with respect to this length,
With respect to this length is more. With respect to this length of arrow, this length is more. So what is here? Everywhere, length of the arrow goes on decreasing, shorter and shorter, shorter and shorter, all around. What does this indicate? This indicates that as we proceed further and further away from the source charge, the magnitude of electric field goes on decreasing. And since field is a vector quantity, so length of arrow is very important. As we go further and further away from this source charge, length of arrow gets shorter and shorter. So ye length of arrow kya ho raha hai? Short ho raha hai. Length of arrow becomes shorter kab, when, ya ise direct likhta hu, farther from the source charge. It means that length of arrow or direction of arrow is very important. Length of arrow gives the magnitude of the electric field at any point. It means that here electric field value is more, field intensity is more. Here field intensity is less. Here field intensity is still less. Here field intensity is the least one. And when we go to the infinity, field intensity will become zero, because formula is very clear, 1 by r square. When r tends to infinity, then e tends to 0. Okay, now next observation. See here, very close to this source charge, these all field lines are separated by this very separation. Isn't it? Ye separation sabke beech ka. Kya ye separation same hai as we go farther and farther away from the source charge? No. See the separation. Here is the separation. Here is the separation. Here is the separation. All. Kahin bhi le lo. Idhar le lo, kahin bhi le lo. All over. It means that as we go away and away from the source charge, again the field intensity decreases, which is being indicated by this field lines also. Aur ye kya dikha raha hai? जैसे जैसे दूर जा रहे हैं, ये सेपरेशन बढ़ता चला जा रहा है. इट मींस दैट हाउ मेनी लाइंस कैन बी ड्रॉन अराउंड दिस सोर्स चार्ज, दिस इज नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज यू कैन टेक इनफिनाइट लाइंस ऑफ फोर्सेस. इनफिनाइट लाइंस कहीं भी ले सकते हो आप, ऑल ओवर, बिकॉज एवरीवेयर फील्ड इज देयर. लेंथ को बड़ा, फिर छोटा, कहीं भी ले सकते हो. हाउ मेनी लाइंस कैन बी ड्रॉन? इनफिनाइट लाइंस कैन बी ड्रॉन. दिस इज नॉट वेरी इंपॉर्टेंट. व्हाट इज इंपॉर्टेंट? इंपॉर्टेंट इज एट any particular point, how many lines are crossing that region. This region, suppose I have taken this region here and this region here. How many lines are crossing this region here? How many lines are crossing this region here? This is very important. It means that important thing is density, that is called relative density of field lines, of field lines. This is very important. To understand this one, let us consider here one situation. I have taken here one situation where I have taken the positive source charge and these are the field lines all around it. I have taken only in this direction. 1, 2, 3, 4, 5, 6 lines are there for the convenience. And I have taken P and Q as small areas, small area elements of same size, of same size. Now see here very carefully, if these two area elements have the same size, still there is one difference, and clearly difference is being indicated here. What difference? This P element is having only 1, 2, 3 lines, and these three lines are crossing this area. Means relative density ki baat main kar raha hu, ki in dono mein relative density ka kya मायने है, क्या मीनिंग है. इट इज वेरी क्लियर दैट फॉर रीजन पी एंड रीजन क्यू आई हैव टेकन दिस टू रीजन्स एज स्मॉल एरिया एलिमेंट्स ऑफ सेम साइज. ओके, हमने एक क्यू के नजदीक में लिया है, क्यू से थोड़ा दूर में लिया है, दो रीजन, दोनों का साइज सेम है. नंबर ऑफ फील्ड लाइंस क्रॉसिंग दिस रीजन आर थ्री. In number 1, 2 and 3, 3 numbers are there.
In this region, only two lines, field lines are there. It means that field lines density between this region and this region is different. Important is the relative density of field lines through any area of cross section, right? और वो क्या दिखाता है? वो दिखाता है the intensity of the field at that region or at that point. It means that electric field at region Q or at point Q is less than electric field at point P. Clear? Because E proportional 1 by R square. This distance is less, so electric field intensity is more. Electric field intensity is more. This distance is more, so electric field intensity is less. So at Q, electric field is less than the electric field at point P. And this has been clearly indicated with the help of these two regions. Okay. Now to see the dependence of electric field on the area, I have taken the situation that this is a point source charge and I have taken R and S two area elements. Kiska area elements? Three dimensional picture ka liya hai. Suppose one sphere is of radius R1 over here and this sphere has a very small part here as R and this is the area which is subtending some angle over here and this angle is called solid angle because this is three dimensional picture. I have told earlier that electric field has spherical symmetry. Similarly, this area, small area, kiska? Ek sphere ka, jiska radius kitna hai? R2 hai. By taking this edge at the center, us sphere ka ek chhota sa tukda hai, jisne angle kitna subtend kiya? Same angle subtend kiya. And this angle is denoted as d ohm. Solid angle, notation is d ohm. Now, we are here to find out what is this d ohm angle. The definition of solid angle is area divided by radius square, right? So depending upon this formula, what we have for this area of R, delta S1 equals d ohm times R1 square. This is radius R1. Similarly, this is delta S2 and this is d ohm into R2 square for this area, right? We want to find here number density, that is density of field lines crossing this area and this area. और यहां जानना चाहते हैं कि वो जो फील्ड है और फील्ड लाइंस है वो एरिया पर कैसे डिपेंड करता है. क्या इलेक्ट्रिक फील्ड का डिपेंडेंस यहां से भी 1 by R square आता है? R is the distance from the source charge, right? So see here, if these are the areas, then what is here number density of field lines per unit area is given as number of field lines N, which is same. Here 1, 2, 3, 4, 5 lines are there. Here 1, 2, 3, 4, 5 lines are there. So number density per unit area. Okay. Iske through or iske through dono ka. Now see, number density or number of field lines here per unit area is given as kya diya jayega? N, that is N divided by, yani first ke liye, R ke liye main baat kar raha hu, N divided by area, that is delta S1. And for S, it is given as N divided by delta S2. Now, put the values of delta S1 and delta S2. For R region or R small area element, we have number density divided by delta S1, that is d ohm into R1 square. For this S, we have number density divided by d ohm into R2 square. Now, very carefully to be watched here. What? For this R region, N is same.
और एस रीजन एन इज सेम, नंबर डेंसिटी तो वही है, पांच यहां भी, पांच लाइन्स ऑफ फोर्स वहां भी है, दोनों में सेम है। डी ओम सेम है, जो सेम है उसे घेर दो। नाउ व्हाट इज लेफ्ट फॉर आर रीजन, द फील्ड लाइन्स और द इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इज प्रोपोर्शनल टू आर वन स्क्वायर, वन बाय आर वन स्क्वायर, एंड फॉर दिस रीजन ऑल्सो इफ दीज आर कॉमन देन फॉर दिस रीजन ऑल्सो वी हैव इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोपोर्शनल 1 by R2 square. Okay. So, what we have concluded? We have concluded that again here with the help of field lines concept, what we have found? We have found that electric field intensity is having 1 by R square dependence. R1 distance per stronger electric field, R2 distance per weaker electric field as shown by these two plane areas. Right? So, this was again very important concept. Now, proceed to the finally three definitions of these electric field lines. Right? So, dear students, finally see here three definitions of electric field lines depending upon the previous concept. The first definition will be same, that is nothing but pictorial representation of what? Electric field due to source charge in a given region. The second definition, very important again. We have taken source charge, positive source charge, and unit positive test charge हमने लिया, इसको source charge लिया, हमने क्या पाया कि ये source charge positive भी हो सकता है, negative भी हो सकता है. इसका मतलब अगर ये positive है और ये तो positive लेना है, अगर ये positive ये positive, so this will be the direction of the electric field all over. But if it is negative source charge, this is positive unit positive test charge, then this will be the direction of electric field. Now, depending upon this concept, the definition of electric field lines are there, that electric field lines are the path. Kya ye paths? Kaisa? स्ट्रेट और कर्व्ड, कुछ भी हो सकता है, कर्व्ड, अलोंग विच यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज विल मूव इफ फ्री टू डू सो. इसका मतलब क्या हुआ, आई हैव टेकन दिया यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज, ये किधर मूव करेगा, अगर पॉजिटिव सोर्स चार्ज है इधर मूव करेगा. सो दिस विल बी द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड. इफ दिस इज द यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज हियर एंड दिस इज द नेगेटिव सोर्स चार्ज, इलेक्ट्रिक फील्ड इज इन दिस डायरेक्शन. इसका मतलब यहां अगर एक यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज रख दिया जाए तो किधर मूव करेगा, ये इधर मूव करेगा. क्यों? ये सोर्स चार्ज नेगेटिव है, देयर विल बी अट्रैक्शन फोर्स, so it will move towards this direction. So this will give the direction of electric field. If the source charge is positive and this is unit positive test charge, in this direction it will move. So this will be the direction of electric field. So वो decide कौन कर रहा है, वो unit positive test charge कर रहा है. इसलिए हमने क्या लिखा, these are the paths, straight भी हो सकता है, curve भी हो सकता है, along which कौन मूव करेगा, अ यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज मूव करेगा, यदि उस टेस्ट चार्ज को फ्री रख दिया जाए और फ्री है मूव करने के लिए. ओके, एंड दिस इज स्टूडेंट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन, जिसमें रटने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ एक यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज पकड़ो, सोर्स चार्ज पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकता है. अब देखो अगर वो रिपेल हो रहा है तो उधर की ओर उसका फील्ड का दिशा, अगर अट्रैक्ट हो रहा है तो चार्ज की तरफ यानी सोर्स चार्ज की तरफ दिशा. इसका मतलब इफ दिस इज पॉजिटिव सोर्स चार्ज देन फील्ड इज रेडियली आउटवर्ड, ठीक, बिकॉज इट इज स्फेरिकल सिमेट्री, सो इसमें रेडियस के अलोंग होगा और आउट ऑफ द सोर्स चार्ज होगा. इसको क्या कहते थे, रेडियली आउटवर्ड. इफ सोर्स चार्ज इज नेगेटिव, दिस इज रेडियली इनवर्ड. ओके, नेक्स्ट थर्ड डेफिनेशन, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट अगेन. हाउ कैन वी डिफाइन हियर, दीज आर द पाथ्स स्ट्रेट और कर्व्ड सच दैट द टेंजेंट एट एनी पॉइंट
गिव्स द डायरेक्शन ऑफ किसका इलेक्ट्रिक फील्ड, और रेदर वी कैन हैव डायरेक्शन ऑफ नेट इलेक्ट्रिक फील्ड एट दैट पॉइंट, राइट। आई हैव रिटन हियर दीज आर द पाथ्स, वो स्ट्रेट भी हो सकता है, कर्व भी हो सकता है, सच दैट अगर स्ट्रेट है तो स्ट्रेट है तो टेंजेंट तो वही हो गया, लेकिन अगर कर्व है तो टेंजेंट तो अलग अलग दिशाओं में होगा। सो दैट डायरेक्शन ऑफ द टेंजेंट एट एनी पॉइंट विल गिव द डायरेक्शन ऑफ नेट इलेक्ट्रिक फील्ड एट दैट पॉइंट। सो दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स। नाउ वी शैल डिस्कस सम कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स और प्रॉपर्टीज ऑफ दिस फील्ड लाइन्स। सो नाउ प्रॉपर्टीज ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स, पढ़ लिया हमने सब कुछ, अब उसे सम अप कर रहे हैं। नंबर वन, दीज आर द पाथ्स स्ट्रेट और कर्व्ड, कैसा कैसा हो सकता है, स्ट्रेट हो सकता है और कर्व भी हो सकता है, सच दैट द टेंजेंट एट एनी पॉइंट गिव्स द डायरेक्शन ऑफ नेट इलेक्ट्रिक फील्ड एट दैट पॉइंट। दिस इज द फर्स्ट वन। नाउ सेकंड डेफिनेशन, सेकंड प्रॉपर्टी, दिस इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट वन। व्हाट, नो टू फील्ड लाइंस कैन एवर क्या क्रॉस ईच अदर, ये क्रॉस नहीं कर सकता है, कोई भी दो फील्ड लाइन कहीं भी रीजन में क्रॉस नहीं कर सकते, दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर सकता है। इट इज इटसेल्फ अ क्वेश्चन, व्हाई, दिस इज व्हाई, ये पूछा जाता है, व्हाई टू फील्ड लाइंस कैन नॉट क्रॉस ईच अदर और इंटरसेक्ट ईच अदर एट एनी रीजन, बिकॉज इफ टू फील्ड लाइन सपोज दिस इज फील्ड लाइन वन, दिस इज फील्ड लाइन टू, एंड दीज आर क्रॉसिंग हियर और इंटरसेक्टिंग हियर, वी विल हैव टू टेक हियर द टेंजेंट। सपोज हमने इस फील्ड लाइन का एक टेंजेंट लिया, दिस इज T2 एंड दिस इज T1 ऑफ फील्ड लाइन वन, दोनों का टेंजेंट लिया एट इंटरसेक्शन पॉइंट। नाउ टेंजेंट इंडिकेट द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड एट दैट पॉइंट, यानी इस फील्ड लाइन का जो टेंजेंट है इस दिशा में, इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड इस दिशा में है, इसका टेंजेंट इधर है, इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, यानी इम्पॉसिबिलिटी क्या आ गया कि एट द सेम पॉइंट देर आर टू डायरेक्शंस ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, विच इज जस्ट इम्पॉसिबल। हेंस नो टू फील्ड लाइन्स कैन इंटरसेक्ट ईच अदर और क्रॉस ईच अदर एट एनी पॉइंट। नेक्स्ट प्रॉपर्टी, थर्ड प्रॉपर्टी, व्हाट द रिलेटिव डेंसिटी ऑफ फील्ड लाइन्स indicate the stronger or weaker electric field, indicates stronger or weaker electric field, ठीक है, at any region। इसका मतलब क्या हुआ, जहां crowded lines of forces होंगे और जहां crowded field lines होंगे वहां stronger electric field होगा, डेंसिटी ज्यादा है, जहां रेयरर होगा, कम होगा, फील्ड लाइंस का संख्या कम होगा, वहां कैसा फील्ड होगा, वीकर इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। दिस इज द मीनिंग ऑफ दिस पॉइंट। नेक्स्ट फोर्थ, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस नेवर फॉर्म अ क्लोज लूप नहीं बना सकता है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, बट मैग्नेटिक फील्ड लाइंस डू। इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस क्लोज लूप क्यों नहीं बना सकता, इसका मतलब यह हुआ कि इफ इट इज अ पॉजिटिव सोर्स चार्ज एंड इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस स्टार्ट फ्रॉम हियर रेडियली आउटवर्ड फॉर पॉजिटिव चार्ज, रेडियली इनवर्ड फॉर द नेगेटिव सोर्स चार्ज, क्लोज लूप का मतलब क्या हुआ, यहां से स्टार्ट करके यही एंड किया, दिस इज नॉट पॉसिबल। यहां आया इसका मतलब फिर यहां से निकल के वापस गया और ये फील्ड लाइंस ऐसे हो गया, इसका मतलब ये क्लोज लूप हो गया, दिस इज नॉट पॉसिबल, बिकॉज दिस कैन ओनली टेक प्लेस इन केस ऑफ मैग्नेटिक पोल्स और मैग्नेटिक फील्ड, बिकॉज इन मैग्नेटिज्म वी विल हैव द नॉर्थ पोल एज वेल एज साउथ पोल। सपोज दिस इज नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल, एंड व्हाट वी फाइंड, इट स्टार्ट्स फ्रॉम नॉर्थ पोल एंड एंटर्स फ्रॉम द साउथ पोल एंड गिव्स द पिक्चर लाइक दिस, from north to south and again enters from south and becomes this one, this is closed loop in case of magnetism, but closed loop is not possible in case of electric lines of
forces or electric field lines. So I written electric field lines can never form a closed loop. Okay, now finally we will trace here, we will sketch here the field lines in case of common charge configurations. Okay, so let us take the first case for an isolated, matlab single positive point charge, that is I have written here q greater than 0, that is positive case charge or positive source charge. Suppose this is positive source charge, very clear, field lines will be radially outward because you need positive test charge will be there, there will be repulsive force, or jidhar jidhar you need positive test charge jayega, wo rasta kiska hoga, field lines ka rasta hoga. So field ka disha kya ho gaya, radially outward, radially outward. You can have infinite number of field lines, but you will have to keep attention here the direction of arrow, because direction of arrow will decide the direction of electric field. So this is radially outward, radially outward. But in place of, यदि हमारे पास case 2 में आ जाता है for q less than 0, that is for negative point charge, तो क्या होगा, radially inward, this will be radially inward, because unit positive test charge यहां होगा, और वो अगर negative, वो अगर positive है ना, कन्वेंशनली उसको पॉजिटिव ही लेना है, ये सोर्स चार्ज नेगेटिव है, इट्स विल बी अट्रैक्टेड, ये इधर मूव करेगा, यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज इधर मूव करेगा, वो फील्ड का दिशा होगा, सो दिस विल बी रेडियली इनवर्ड, रेडियली इनवर्ड, ये सिंगल का हो गया. नाउ टेक द पेयर, सपोज आई हैव वेरी इंपॉर्टेंट केस, केस थर्ड, एंड दिस थर्ड केस इज फॉर क्यू वन क्यू टू सपोज लेस देन जीरो, प्रोडक्ट को लेस देन जीरो लिया गया, इसका क्या मीनिंग हुआ, दोनों का मैग्नीट्यूड मैं सेम ले रहा हूं, सपोज दिस इज वन प्लस टू यूनिट एंड सेकेंड इज माइनस टू यूनिट, ठीक है, दोनों का प्रोडक्ट क्या होगा, माइनस फोर यूनिट होगा, टू टू जब फोर, प्लस माइनस माइनस, दिस माइनस और दिस माइनस आई हैव टेकन हियर लेस देन जीरो, प्रोडक्ट इज लेस देन जीरो, माइनस फोर है. इसे और किस रूप में एक्सप्रेस किया जा सकता है, q1 प्लस q2 इक्वल्स जीरो, दैट इज अगेन जो हमने लिया था एडिटिव नेचर वो हुआ, यदि ये प्लस टू यूनिट है और ये अगर माइनस टू यूनिट है, इन दोनों का सम क्या होगा, जीरो होगा अकॉर्डिंग टू एडिटिविटी प्रॉपर्टी ऑफ दिस चार्ज. सो ये दोनों केस हो सकता है, अगर दिया हुआ हो q1 q2 इक्वल्स जीरो, उसका इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स बनाओ, एक ही जैसा बनेगा जैसा q1 q2 लेस देन जीरो के लिए बनेगा. फॉर दैट केस वेन क्यू वन क्यू टू आर ऑफ द सेम मैग्नीट्यूड बट नेचर इज डिफरेंट. ओके, सीधा केस हियर, सपोज आई हैव प्लस क्यू चार्ज एंड दिस इज माइनस क्यू चार्ज ऑफ द सेम मैग्नीट्यूड, राइट, दिस इज प्लस क्यू, दिस इज माइनस क्यू, सपोज आई हैव वेरी क्लोज टू दिस चार्ज एंड वेरी क्लोज टू दिस चार्ज फील्ड लाइन्स विल बी रेडियली आउटवर्ड, नो प्रॉब्लम, रेडियली आउटवर्ड, no problem, like this, but and for this one radially inward, like this, but these are not isolated charges, I have taken here the combination of two charges where q1 plus q2 must be equal to 0 or q1 q2 is less than 0, product is less than 0, so we have to take care here, take care in between these two charges the net direction of the field, because is beech mein yahan par agar ek point leta hu aur यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज यहां रखता हो तो उस पर इसका फील्ड का दिशा इधर होगा, सपोज दिस इज ई वन वैक्टर, बट एट दिस पॉइंट देर विल बी इफेक्ट ऑफ दिस ऑल्सो एंड दिस इज नेगेटिव, सो इस यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को ये क्या करेगा, अपनी दिशा में अट्रैक्ट करेगा एंड दिस विल बी द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड सेकेंड. नाउ यहां क्या हो गया, देर आर टू फील्ड्स, वन दिस, सो वी विल हैव टू फॉलो द वेक्टर थ्योरम फॉर द नेट फील्ड, सो नेट फील्ड डायरेक्शन विल बी लाइक दिस, इन दोनों का एक पैरेललोग्राम लॉ वेक्टर एडिशन से अगर देखा जाए तो दिस विल बी द फील्ड डायरेक्शन, नेट फील्ड डायरेक्शन, एंड वी विल हैव टू कंसिडर हियर वेक्टर ई, नॉट ई वन, नॉट ई टू, सो क्या मिला, इस पॉइंट पर नेट फील्ड का दिशा इधर ना इधर मिला, वो इधर मिला, सिमिलरली अगर इस पॉइंट पर जाता हो तो यहां मिलेगा, इस पॉइंट पर जाता हो तो यहां मिलेगा,
इसी प्रकार से इधर अगर हुआ तो ऐसा मिलेगा, ऐसा मिलेगा, ठीक। नेट फील्ड का डायरेक्शन हो रहा है, किसी एक फील्ड का इंडिविजुअल फील्ड का नहीं हो रहा, किसका हो रहा है, नेट का हो रहा है। फाइनली इन दिस केस व्हाट विल द पिक्चर, पिक्चर विल बी लाइक दिस, दिस विल बी द फील्ड डायरेक्शन, दिस विल बी द फील्ड डायरेक्शन आउटवर्ड फ्रॉम द पॉजिटिव चार्ज एंड टुवर्ड्स द नेगेटिव चार्ज ऑल ओवर। यहां से इधर जाएगा, यहां से ऐसे होगा, यहां से ऐसे होगा, यहां से ऐसे होगा। हमेशा ध्यान क्या रखना है, रिलेटिव सेपरेशन बिटवीन द फील्ड लाइंस, यहां से आउट होगा, यहां से आउट होगा, सो मेनी लाइंस वी कैन शो हियर, ठीक। सभी में क्या है कि ये पॉजिटिव से आउट हो रहा है और नेगेटिव की तरफ जा रहा है, बिकॉज दीज आर द नेट फील्ड डायरेक्शन नॉट द इंडिविजुअल फील्ड डायरेक्शन, ठीक। इंडिविजुअल होता तो कैसा होता, स्ट्रेट होता, यहां से ऐसे जाता, यहां से ऐसे जाता, यहां से ऐसे जाता, इसका भी सब स्ट्रेट होता जस्ट लाइक दिस, लेकिन ऐसा नहीं है। अब कैसा हो गया, कर्व फील्ड लाइंस हो गया। सो हमने उसमें भी बोला है कि फील्ड लाइंस कैसा हो सकता है, स्ट्रेट भी हो सकता है और कर्व भी हो सकता है, बिकॉज वी आर टेकिंग द कॉम्बिनेशन, राइट। इसी प्रकार से अगर दोनों पॉजिटिव हो जाए, इफ दिस इज पॉजिटिव, दिस इज पॉजिटिव, दिस कैन बी ट्रीटेड एज, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, वी कैन राइट हियर Q1 Q2 ग्रेटर देन जीरो, ठीक है। दोनों पॉजिटिव है, दोनों का प्रोडक्ट भी पॉजिटिव होगा, दैट विल बी ग्रेटर देन जीरो। इन दिस केस व्हाट शैल बी द पिक्चर ऑफ फील्ड लाइंस, इससे भी आउट होगा, इससे भी आउट होगा, और कंबाइन क्या होगा, इसका मतलब अब यहां रिपल्सिव फोर्स होगा, ये अट्रैक्टिव नेचर दिखा रहा है, कॉन्ट्रेक्शन दिखा रहा है, लेटरल कॉन्ट्रेक्शन दिखा रहा है, इसका मतलब फील्ड लाइंस भी अट्रैक्टिव और रिपल्सिव फोर्स को दर्शाता है। यहां कॉन्ट्रेक्शन दिखा रहा है, देखो इसमें कैसे होगा, दिस विल बी लाइक दिस, दिस विल बी लाइक दिस, इसका मतलब लैटरल प्रेशर नजर आएगा, कभी भी यहां यहां एक तरफ नहीं हो सकता, बिकॉज देयर विल बी रिपल्सन। इफ वन पॉजिटिव टेस्ट चार्ज इज हियर, दिस विल रिपेल दिस वन अलोंग दिस डायरेक्शन, दिस विल रिपेल अलोंग दिस डायरेक्शन, सो नेट फील्ड एग्जैक्टली एट द मिड पॉइंट ऑफ दिस टू इक्वल एंड सेम नेचर सेम साइन चार्जेस विल बी जीरो। सो नेट फील्ड यहां कितना होगा, जीरो, एग्जैक्टली मिड पॉइंट पर, दोनों के बीच में, यदि Q1 और Q2 दोनों सेम मैग्नीट्यूड का हो और साइन भी सेम हो, राइट। सो यहां पर इसका मतलब फील्ड नहीं, यहां नेट फील्ड जीरो, यहां फील्ड है, लेकिन वो प्रेशर किधर होगा, इसका वैल्यू ज्यादा होगा, इसका वैल्यू कम होगा, नेट किधर होगा, इस दिशा में होगा, यानी कभी भी यहां पर दोनों मिल नहीं सकता है, दिस इज अगेन इम्पॉसिबल केस एज वी हैव डिस्कस, टू लाइंस ऑफ फील्ड लाइंस कैन नॉट क्रॉस ईच अदर, सो देयर विल बी लेटरल प्रेशर। क्या आया, लेटरल साइड वाइज जिसे कहते हैं लेटरल प्रेशर, और लेटरल प्रेशर क्या शो कर रहा है, कि टू लाइक चार्जेस रिपेल ईच अदर, राइट, टू अनलाइक चार्जेस अट्रैक्ट ईच अदर, लेटरल कॉन्ट्रैक्शन इज देयर, ओके। सो दिस इज ऑल अबाउट द इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पिक्चर, एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट वन, यू हैव टू रिवाइज ऑल दिस, देन आफ्टर वी शैल टेक द केस ऑफ इलेक्ट्रिक फ्लक्स, ओके, थैंक यू।